वेलकम गाइस। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एक एंटी एलर्जिक प्रकार की खांसी में उपयोग की जाने वाली दवाई जिसको हम एस्कोरिल सिरप कहते हैं। सूखी और कफ वाली दोनों प्रकार की खांसियों के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इस पर दवा को ख़रीदने के लिए आपको प्रिस्क्रिप्शन डॉक्टर के पर्चे की ज़रूरत पड़ती है। एस्कोरिल के मुख्य रूप से ब्रोमोहेक्सिन एंड मेंथोल का प्रयोग किया जाता है। अब ये जानते हैं दोस्तों एस्कोरिल सिरप है क्या। ब्रोमोहेक्सिन जो कि एक म्यूकोलाइटिक एजेंट है, इससे बनी दवाई को एस्कोरिल सिरप कहा जाता है। खांसी के सामान्य से लेकर बड़े लक्षणों तक सिरप अपना बेहतरीन परिणाम देती है। खांसी, सर्दी और जुकाम के लिए मुख्य रूप से इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों एस्कोरिल एलएस सिरप की उचित खुराक मरीज की उम्र, सेक्स और उसके स्वास्थ्य संबंधी पिछली समस्याओं के आधार पर दी जाती है। एस्कोरिल एलएस सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा है जो स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को हल करने में अच्छी है। गाढ़े बलगम को पतला करने में ये सिरप मददगार है। सिरप में कई गुणकारी इंग्रेडिएंट डाले जाते हैं जिनकी वजह से शक्तिशाली बनती है। अब दोस्तों जैसे कि इसमें टर्बुटलीन, सल्फेट, ब्रोमोहेक्सिन, हाइड्रोक्लोराइड, ग्वाइफेनेसिन एंड मेंथोल, इन सबको डाला जाता है। अब दोस्तों जिससे कार्य कैसे करता है। सिरप ब्रोमोहेक्सिन से संबंधित म्यूकोलाइटिक एजेंट है। ये बलगम के म्यूकोपॉलीसेकेराइड तंतुओं को तोड़ने का काम करता है, साथ ही बलगम को पतला और ढीला बनाने में मददगार है। इस प्रक्रिया के कारण खांसी की जो समस्या है वो काफ़ी हद तक जो है वो राहत देती है। एस्कोरिल में ग्वाइफेनेसिन नामक एक्सपेक्टोरेंट रहता है जो कि ब्रोंकियल जो सिक्रेशंस को बढ़ाता है, ठीक है, और उसे चिकने दूर करने में, चिपचाहटपन को दूर करने में जो है वो उसको कम करता है, जिससे हमारी जो है खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। अब दोस्तों ये किस किस यूज़ में होता है, जैसे कि खांसी में यूज़ होता है, बलगम के उपचार में, एलर्जी को कम करने में, बंद नाक में आराम देता है, खुजली में राहत देता है, जो दमा होती है ना उसको में ठीक करता है, सामान्य जो जुकाम होता है उसको ठीक करता है, COPD में भी ये इसका यूज़ किया जाता है। दोस्तों आई होप दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। बट बिफोर टेक एनी मेडिकेशंस कंसल्ट योर डॉक्टर्स। अब इसके साइड इफ़ेक्ट की भी बात करेंगे, क्योंकि हर दवाई का एक साइड इफ़ेक्ट ज़रूर होता है। जैसे कि इसमें सामान्य रूप से कुछ जैसे कि उल्टी होना, जी मचलाना, भूख में कमी, मितली होना, चक्कर आना, पेट में दर्द होना, त्वचा पर चकत्ते ही पड़ सकते हैं, मुंह सूख सकता है, इस टाइप से जो है साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं। बट बिफोर टेक एनी मेडिकेशंस, अगर आपको किडनी संबंधित कोई प्रॉब्लम है, प्रेग्नेंट लेडी है या ब्रेस्ट फीडिंग मदर है या लीवर संबंधित कोई बीमारी, तो अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं ये चीज़ें बिफोर दिस मेडिसिन टू टेकन। आई होप दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग इट।